वालेकुम। दराज डॉट पीके से मेरी डिलीवरी आ चुकी है और उसकी अनबॉक्सिंग जो है खुली फ़िज़ा में होगी। हाँ, और अभी इनको करते हैं अनबॉक्स, दिखाते हैं क्या क्या है। और ये डिलीवरी जो है ना वो मुझे 7 दिन नहीं बल्कि 14 दिन के बाद मिली है। तो देख लो इनकी सर्विस को। ईद से पहले ऑर्डर किया था और कल मिला है ये मुझे। ये बैकग्राउंड को थोड़ा इग्नोर करो क्योंकि मैं घर से बाहर आके इसकी वीडियो बना रहा हूँ, सो इग्नोर इट। दिस इज़ ओवर गोरिल्ला पोड। एक बार पहले अनबॉक्स हो चुका है ये वैसे, लेकिन दोबारा करते हैं। बस ये पैकेज है मेरे पास, यू कैन सी। और कर लेते हैं अनबॉक्स। ये हमारे पास हमारा गोरिल्ला पॉड और पैकिंग तो इसी तरह से आई थिंक खुली हुई थी। यस, सो दिस इज़ द गोरिल्ला पॉड। इसका इंतज़ार कर रहे थे, है ना। ओके, इसको नीचे रख देते हैं और देखते हैं भाई इसमें क्या क्या है हमारे पास। ये मैंने अलग से मंगवाया है, ये इसके साथ नहीं आया। और इसके बारे में मैं आपको एक बात बताता हूँ। सो ये है, इसको मैंने जुगाड़ किया है। यहाँ से ये जो आप इसके नट देख रहे हैं, मैंने इसको ओपन करके और इसको अपनी सेल्फी स्टिक का जो था ना ऊपर वाला माउंट, इसके साथ लगाया है। इसका जो अपना इसके साथ आया था वो बहुत ही बेकार और बिल्कुल घटिया था। हाँ, सो 150 रुपये का इन्होंने ये दिया। सो प्लीज़ आप ये ऑर्डर मत कीजिएगा। अगर आपके पास सेल्फी स्टिक है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ इस माउंट की वजह से हमें ये मंगवाना पड़ा है। सो अभी माउंट करते हैं इसको, और इसके ऊपर ये लगा हुआ है बुलेट, उसको उतार देते हैं। सो दिस इज़ नाउ रेडी टू व्लॉग। आप इसको, इजी है, कहीं भी रोटेट कर लो, कहीं भी मूव कर लो इसको। इसी का इंतज़ार कर रहे थे ना। अब क्वालिटी थोड़ी बेहतर हो जाएगी वीडियो की, और वहाँ पे ऐसे मोबाइल पकड़ के भी नहीं रखना पड़ेगा। मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं कि इस हैंड से फील हो ही रहा होगा। ये मैं अपने ट्राइपॉड के ऊपर लगा के इसको यूज़ कर रहा हूँ। तो कोशिश करूँगा कि आपको दिखा भी सकूँ कि कैसे मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ। एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगी। हाँ, इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं। ये मुझे मिला है 2000 रुपीज़ का फ्राम draz.pk। और बाकी वेबसाइट पे भी था, लेकिन द्राज पे ये 2000 का था। और वहाँ पे 2500 का भी होगा, लेकिन आप वो वाला ऑर्डर मत कीजिएगा। एग्जैक्टली सेम ही होते हैं, जस्ट कलर का डिफरेंस है। रेड हो ब्लैक हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें ट्राइपॉड से मतलब है। सो आई होप कि ये वीडियो पसंद आई तो गिव मी अ लाइक एंड सी यू नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।